में आई है फिलहाल। तो इसके साइड वाले रिव्यूज़ मैं आपको नेक्स्ट इसके आगे शेयर कर दूँगा। फिलहाल सिंपल मैं इसको ओपन करता हूँ और इस वीडियो में फिलहाल मैं आपको बेसिकली रिसेंटली फ़ोन पर बताऊँगा क्या क्या आपको मिलेगा। जो कंपनी का ये फर्स्ट मैं आपका सामने ओपन कर रहा हूँ। नेक्स्ट इसका रिव्यू इसमें फुल सेटिस्फाई है और ये कितनी पावर वगैरह देती है और इस तरह इसको यूज़ करना वो भी मैं आपको बता दूँगा। वैसे इस मॉडल की काफ़ी बड़ी लगेगी, लेकिन मैंने भी परचेज की तो मैंने चलिए मैं भी रिव्यू बना के दे दूँ, शायद मैं इजाफा नहीं बता सकूँ, वो दूसरा है ना बताइए। सिंपल इसको और ये मेटल है हर तरफ से, तो शॉप वगैरह लगने की वैसे कोई टेंशन नहीं आपने होते हैं लेकिन स्क्रीन को टच करना। और हालांकि वैसे इसमें 0 कंप्लेन है हर मॉडल में, कोई भी और मॉडल ले लें। कलर भी इसका बहुत प्यारा है, ब्लैक सिल्वर। तो बेसिकली लेने को आप इसमें 70,000 भी ले लें, लेकिन इसका बेनिफिट बिल्कुल इसलिए नहीं है क्योंकि एक तो आपने कपड़े लेने हैं, तो 70,000 या लाख वाली से भी आपने कपड़े लेने हैं, तो इसलिए ये फिर 2-3 फेरे ज़्यादा चल जाएंगे अगर ज़्यादा आप लोग हैं। अगर बड़ी लेना चाहिए तो बड़ी ले लें, लेकिन बड़े मॉडल्स के मैंने जितना भी देखते हैं हाई के उनके वाट्स बहुत ज़्यादा 300 वाट से 400 वाट तक। बहुत प्यारा इसका डिज़ाइनिंग है। ये इसका फ्रंट जो इसका पैनल है ये आ गया है, ये मॉडल है इसका। साल पहले ही आई थिंक सो इन्होंने लॉन्च की थी और फ़िलहाल अभी भी ये काफ़ी सेल और रनिंग में जा रही है। तो बहुत प्यारे इन्होंने जो डीपली ये डेंट इसमें दिए हैं, इससे बहुत ग्रेस है इसकी। तो यहाँ ये बेसिकली आपको इसकी डिटेल दिखाता हूँ, कुछ इन्होंने बताया हुआ है। फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, और ये देख लें इसका ये मॉडल आ गया। ये वोल्टेज कम से कम इसको 220 चाहिए, ठीक है, और ये 400 वाट लगेगी, ठीक है। और वॉशिंग में और जो ड्राई करने वाली चीज़ नहीं जो मैं आपको दिखाऊँ इसकी, बस देखने आप बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी इन्होंने इसमें लेके आए हैं। इसका स्विच ठीक है, इसका स्विच दिया हमें, ठीक है। तो इसके अलावा अब इसके अंदर से आपको दिखाते हैं कि ये इसकी होल्डिंग के लिए मैंने दिया हुआ है, इसको उठाने में कोई भी हो, एक बार इस तरफ आ जाए और एक उस तरफ, और इजीली आप इसे उठा सकते हैं। तो फिलहाल इसका मैं ओपन करता हूँ इसका फ्रंट डोर पैनल। तो सम इनके मॉडल हैं उनका यहाँ से उठाने के लिए, लेकिन इसका साइड पे, दोनों साइड पे यहाँ दिया लाइट की स्पेस की, आप इजीली उठा लें। फ्रंट पे तो बच्चों को, बच्चे भी तंग करेंगे, लेकिन साइड पे बच्चों को नहीं फील होगा। तो ये चीज़ ठीक हो गया। तो ये इसके अंदर का न्यू का व्यू है। ये इसमें अक्सर आपने वहाँ डिस्प्ले पे मॉडल देखेंगे, उन पर ये सारे स्टिकर्स वगैरह लगे होते हैं, ठीक है जी। तो ये साथ उन्होंने दिया कि आप लगाना चाहें तो लगा लें। तो ये मैं लगा के भी आपको दिखाऊंगा और क्या उससे लुक आती है। इसके अलावा इसके बीच में ये पाइप है, सिंपल पाइप है जो आप खुद भी लगा सकते हैं। तो ये पाइप हो गया। उसके अलावा ड्रम इसका बहुत प्यारा और सॉलिड क्वालिटी का बना, उसमें से महक बड़ी एक अच्छी सी और यूनिक आ रही है। इसके गारंटी पेपर्स आ गए, ठीक है। और ये आई थिंक सो 2 स्टिकर मोड है इसके। एक ये स्टिकर है, ये फ्रंट इसके ग्लास पे लगा होता है, अगर आप वहाँ देखें। इसका मैंने यही बताया हुआ, हायर इनोवेशन फॉर लाइफ, फूजी कंट्रोल टेक्नोलॉजी। उसके बाद पिल्लो ड्रम, यानी जिससे आपके कपड़े डैमेज ना हो। टेम्परेरी ग्लास जो स्ट्रॉन्गर है, लिखा भी है।
एंड सेफर है। बीच में मुझे कॉल आ गई थी, फिर से वीडियो कट होगी। तो यहाँ एक स्टिकर दे रहे हैं वारंटी कार्ड का, ये ऑन मोटर हार्डफुली ऑटो वॉशिंग मशीन। ठीक हो गया कि ये स्टिकर उन्होंने दे दिया। ठीक है, दूसरा इन्होंने ये दिया कि ये ग्लोबल नंबर 1 है जी। ठीक है, तो ये भी आ गया है। ठीक हो गया। उसके अलावा ये भी 2 स्टिकर्स आ गए। तो अभी आपको अंदर से इसके लिए देते हैं। यहाँ आप कोई सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं और यहाँ फोटो डाल सकते हैं। तो इसका बहुत कन्वीनियंट है। कुछ फायदे में देखो पूरा ही बाहर आ जाता है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है। तो ये आप इसके अंदर डाल सकते हैं साइड में फोटो नहीं। ये हो गया। इसके अलावा इसके ये फिल्टर में दिया हूँ, आई थिंक तो ये सब कुछ कैसे ही निकलेंगे। मैं खुद कोई प्रोफेशनल तो हूँ नहीं, बस देखा और आपको दिखा दिया। ठीक है जी, ऐसी ही आई थिंक सब कुछ हो जाएंगे। नहीं होंगे तो फिर मुझे बाद में निकल जाए। ईजी है जी, ईजी नहीं है। और ये 2 फिल्टर हैं, एक इस साइड पे। क्वालिटी बाय द वे अच्छी है, काफ़ी अच्छी है। मैं तो इस चीज़ से सेटिस्फाई हूँ। ठीक है जी, तो बाकी आपके सामने कि काफ़ी अच्छे मटेरियल। इसके ऊपर भी इन्होंने एक ये लाइट सा पेपर जैसे सिलिकॉन टाइप होता है कि इसको स्क्रैच ना पड़े पैनल को। वहाँ हम देखेंगे तो आप कहेंगे कि हायर फ़र्क है, क्योंकि स्क्रैच की वजह से इसकी बिल्कुल बेस नहीं। उसका ये स्लो मोशन में जो डोर बंद होता है, ये भी औसम है। तो अब मैं इसको वीडियो को रोकता हूँ और मैं ये स्टिकरिंग वगैरह अप्लाई करके दोबारा आता हूँ। तो यहाँ फ़िलहाल मैंने सोचा कि पहले लगा लूँ सारे, फिर मैंने आपको बता दूँ ये कैसे लगाने हैं। ये सिंपल सी ये जैसे स्टिकर होता है, इसको जैसे कि आप वहाँ भी देखेंगे तो 10 एयर इस तरफ आएगा। तो ये आप देख लें, ऊपर लगाना है, नीचे लगाना है, जहाँ रखे, लेकिन बेसिकली यहाँ ही प्यार लगेगा सीधा। फिर आप देख लें, फिलहाल नाम ये लगाएं तो ऑप्शन आ जाएगा। ये तो क्या दूसरा पता चलता है आपको। अल्लाह के घर वालों की फरमाइश थी कि ये मैं ना लगाऊं, लेकिन फिर भी मैंने कहा आप लोगों को दिखाने के लिए लगा दूं, बाद में चाहे ये उतार दूं। ठीक है, इससे लगे होने से कोई भी आपको लग रहा है जब वो देखेगा तो फीचर्स पूरी पता चल रही है, आपसे इतनी अच्छी लास्ट में एक चीज़ रह गया। सेटिस्फाई हैं या नहीं। पहली लुक आप देखें और ये लुक देखें तो बहुत शुक्रिया। और इसके
लास्ट इसके नीचे पैनल पे लगाने के लिए प्लेट है ये वाली। तो ये मैं देखता हूँ फिलहाल, इसी मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखा पाऊँ।